friends, welcome to our channel. You are watching Open to Explore with भरत एंड श्वेता। आज हम जा रहे हैं एक्सप्लोर करने आगरा। आगरा की बात करते ही सबसे पहले ध्यान में क्या आता है? ताजमहल। ताजमहल, यस, हम ताजमहल एक्सप्लोर करेंगे। आगरा में और प्लेसेस एक्सप्लोर करेंगे, वृंदावन जाएंगे, मथुरा जाएंगे, आपको सब दिखाएंगे, ठीक है जी। और एक इंटरेस्टिंग बात ये है कि हम जा रहे हैं आगरा गतिमान एक्सप्रेस से। गतिमान एक्सप्रेस इंडिया की फास्टेस्ट ट्रेन है जिसकी मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर्स पर आवर है। ठीक है, और ट्रेन चल रही है इस टाइम, और अभी ये निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन से चली है और आगरा पहुंचेगी 1 घंटा 40 मिनट में, आगरा कैंट। ठीक है, वैसे ये निज़ामुद्दीन से चलकर जाती है झांसी। झांसी पहुंचती है 12:35 पर, और निज़ामुद्दीन से चली है सुबह 8:10 पर, ठीक है जी। और 8:10 पे निज़ामुद्दीन से चली है तो 9:50 पे आगरा कैंट। अब हम देखते ही हैं कि ये एग्जैक्ट 9:50 पे आगरा कैंट पहुंचती है या नहीं, ठीक है। तो ये इसका टेस्ट है, आप ये देख लो, ठीक है जी। और इसमें 2 तरह की क्लासेस होती हैं, एक AC चेयर कार होती है और एक एग्जीक्यूटिव क्लास होती है। तो भी जाते वक्त हमने AC चेयर कार की टिकट ली है और आते वक्त एग्जीक्यूटिव क्लास की, कि आपको दोनों के बारे में बता सकें। बेस्ट एग्जीक्यूटिव क्लास है, और इसमें AC चेयर कार का फेयर होता है 750 रुपये पर पर्सन, और एग्जीक्यूटिव का 1500 रुपये, ठीक है। तो देखते हैं इसमें क्या डिफरेंस है। एक डिफरेंस तो जो मुझे समझ आ रहा है कि AC चेयर कार में एक रो में 3 सीट्स होती हैं और एक में 2, और एग्जीक्यूटिव में दोनों में 2-2 होती हैं। इसके अलावा जो भी डिफरेंस होगा हम वापसी में देखेंगे। और हमारी एग्जीक्यूटिव क्लास की टिकट अभी तक बुक नहीं है, वेटिंग है 9 और 10, बट आई एम श्योर कि वो बुक हो जाएगी। क्या लगता है आपको? कंफर्म हो जाएगी। कंफर्म हो जाएगी, श्वेता ने कह दिया तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। ठीक है, तो देखते हैं, आगे चलते हैं। फिर आपसे ट्रेन नंबर है 12050। आपने कभी बुक करनी हो आप IRCTC की वेबसाइट पर जाके बुक कर सकते हैं। और IRCTC की वेबसाइट में एक और बात है कि अगर आप दिल्ली से आगरा के लिए जा रहे हैं और आपको होटल या कुछ भी आपने और बुकिंग करनी है, या आपने ताजमहल देखने के लिए 1 डे साइटिंग या 2 डेज़ के लिए करना है, तो आप IRCTC के थ्रू भी कर सकते हैं। आप गतिमान से जाएंगे, गतिमान से आएंगे, और वो बुकिंग सब IRCTC की वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हैं, उनके प्राइसेस एंड ऑल, ठीक है। अभी पानी इन्होंने हमें दे दिया है, न्यूज़पेपर दे दिया है, अभी एक जूस की तैयारी है, लेकिन हम जूस नहीं लेंगे भाई साहब। ठंड इतनी है, ठंड का देख रहे हो आप श्वेता को, ऐसा लग रहा है कि जैसे बर्फ़ पड़ने वाली है। मैंने श्वेता को कहा कि यार ट्रेन के ऊपर एक कंबल डाल देना चाहिए, ट्रेन को कंबल में डाल के ले जाए, और आगे बस उसके जो इसका मुंह है ट्रेन का, वहाँ बंदर टोपी लगा दो, मंकी कैप, इंजन पे मंकी कैप लगा दो, और हाँ छुक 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 ये आगे बस। थैंक यू, थैंक यू। पीछे देख सकते हैं टाइगर भी दिख रहा है। सो वी लव टाइगर्स। कहीं जहाँ भी जाते हैं टाइगर की फ़ोटो या टाइगर हमें दिख ही जाता है। रणथंबोर गए थे, अगर आपने रणथंबोर के व्लॉग्स अभी तक नहीं देखे हैं जहाँ मुझे टाइगर दिखा था, अगर आपने वो व्लॉग्स नहीं देखा तो आपने बहुत बड़ी चीज़ मिस कर दी है। तो रणथंबोर के सारे व्लॉग्स, जयपुर के सारे व्लॉग्स देखो। ऐसी इन्फॉर्मेशन देते हैं जो अगर आपने वहाँ घूमने जाना हो, अगर आपने हमारी वीडियो देख ली तो आप गलती नहीं करोगे, क्योंकि हम जो गलतियाँ कर रहे हैं पर हम आपको वो चीज़ बताएंगे कि आप गलती ना करें और आप अपने ट्रिप को बिल्कुल परफेक्टली उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है जी। तो गाइस, जैसे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में ट्रेन जैसे शताब्दी एक्सप्रेस है वैसी ही है अभी तक जो मैंने सेकंड AC में देखा है, और क्लीन है ट्रेन, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जो मैंने सुना था, पढ़ा था कि गतिमान एक्सप्रेस में फ़ीमेल स्टाफ होता है, वो अभी तक मुझे देखने को नहीं मिला है। शायद वो एग्जीक्यूटिव क्लास में हो। जब हम वहाँ से रिटर्न आएंगे तब देखते हैं फिर एग्जीक्यूटिव क्लास में क्या हमें मिलता है। और फूड में ये वेज और नॉन वेज 2 होते हैं। अभी हमारा आया नहीं है, लोगों को सर्व होना स्टार्ट हो गया, हमारे तक अभी पहुंचा नहीं है। हमारी सीट है लास्ट की, ये 2 सीट्स हैं, 2 सीट्स हमारी हैं लास्ट की। और फूड बस आ गया है। वेज हमने दोनों ने नॉन वेज ऑर्डर किया है। नॉन वेज में मुझे जो लग रहा है वो ऑमलेट और ब्रेड होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये ब्रेकफास्ट आ गया है। नॉर्थ इंडियन में था आलू पराठा और साउथ इंडियन में उत्पम, लेकिन हमने नॉन वेज लिया है जिसमें ऑमलेट, ब्राउन ब्रेड, बिस्किट्स, मफ़िन्स, फ्रूट मफ़िन्स हैं इसमें, और खाते हैं फिर। और आप ये सीटिंग अरेंजमेंट देख सकते हैं, चेयर कार।
ट्रेन थोड़ी स्लो चल रही है फॉग की वजह से, लग रहा है थोड़ा लेट हो जाएगी। आप देख सकते हैं बाहर फॉग है, बहुत ठंड बहुत थी। अब ट्रेन भाग रही है जी 160। अभी फॉग की वजह से काफ़ी देर से धीरे चल रही थी, अब इसको रास्ता मिला है साफ़ और ये जहाँ भाग रही है। अब ये नहीं भागेगी तो कौन भागेगा। तो गाइस अब हम पहुँच गए हैं आगरा। ट्रेन 1 घंटा लेट है, लेकिन यू कैन अंडरस्टैंड फॉग की वजह से लेट हुई है। मैंने लोगों से पूछा है, वो कह रहे हैं डेली ट्रेन टाइम से आती है। जब भी आप आगरा आएँ जाएँ आप गतिमान एक्सप्रेस से आ जा सकते हैं, लेकिन फ्राइडे को ये ट्रेन नहीं चलती, ना वहाँ से ना यहाँ, ना दिल्ली से जाती है और ना ही झांसी से आती है। तो मैं श्वेता से रिव्यू लेता हूँ ट्रेन का, ट्रेन कैसी थी, स्पीड और फूड के बारे में। श्वेता कैसा लगा आपको ट्रेन एक्सपीरियंस? मुझे ओवरऑल एक्सपीरियंस अच्छा लगा। ट्रेन अच्छी थी, कंफर्टेबल सीट्स हैं और गतिमान है तो स्पीड ट्रेन है तो इसमें जल्दी पहुंच जाते हैं। फूड अच्छा था, हमने ऑमलेट लिया जैसे कि हमने आपको दिखाया था और हॉटली सर्व्ड हुआ था, अच्छा था। और वॉशरूम्स भी क्लीन थे। और हाँ, जो हमने बात करी थी फीमेल स्टाफ की, तो फीमेल स्टाफ भी इसमें अवेलेबल है, दोनों एग्जीक्यूटिव और एसी दोनों में ही होंगे। और फ्रेंडली स्टाफ है, सब कुछ अच्छा है। उन्होंने टी और फ्रूट्स फीमेल स्टाफ ने सर्व किया था, तो अच्छा रहा, मुझे अच्छा लगा। मैं रेकमेंड करूँगी आपको इस ट्रेन के लिए। काफ़ी फॉरेनर्स इसमें ट्रैवल कर रहे थे, तो मेनली यही रेकमेंड करते हैं इसी आगरा जाने के लिए, क्योंकि इसका टाइमिंग्स बड़े अच्छे हैं कि आपका चेक इन से पहले आप टाइम पे पहुंच जाते हो। ओवरऑल इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस। तो हम अब ये था एसी चेयर कार का एक्सपीरियंस। अब हम जा रहे हैं आगरा। आगरा घूमते हैं, दिखाते हैं, और वापसी में हमारा है एग्जीक्यूटिव क्लास। फिर हम आपको एग्जीक्यूटिव क्लास के बारे में बताएंगे, उसका एक्सपीरियंस करवाएंगे। ट्रेन चल चुकी है, ट्रेन यहाँ से जाएगी सीधा ग्वालियर, उसके बाद झांसी। चलो देन, ओके, टेक केयर, बाय बाय। तो फ्रेंड्स हम आगरा घूम आए हैं और अब इस टाइम हम गतिमान एक्सप्रेस के एग्जीक्यूटिव क्लास में बैठे हुए हैं। और आपका आगरा का ट्रिप कैसा रहा श्वेता? अमेजिंग रहा, बहुत अच्छा रहा। तो आप सब हमारे आगरा के व्लॉग्स ज़रूर देखना, बहुत मज़ा आएगा। अगर आप नहीं भी गए हो, जाने की प्लानिंग कर रहे हो, तो ये वीडियोस देखे बिना मत जाना, क्योंकि इसमें आपको पूरी डिटेल्स मिलेंगी आगरा की। और हम मथुरा भी गए थे, मथुरा की भी। बिल्कुल सही। और मैं आपको बताता हूँ एग्जीक्यूटिव क्लास जो गतिमान हमने बोर्ड करी है 5:50 शाम को, ये आ रही थी झांसी से ग्वालियर होते हुए आगरा कैंट से हमने पकड़ी है। और इसके बारे में आपको बताता हूँ, जैसे चेयर कार में एक साइड पे 3 सीट्स थी, एक साइड में 2 सीट्स, इसमें इस रो में भी 2 हैं, उस रो में भी 2 सीट्स हैं। और लेग स्पेस की आप बात करें तो बहुत लेग स्पेस है, आराम से आप टांगे सीधी करके सो भी सकते हैं। फूड का इंतज़ार हो रहा है, फूड आएगा फिर आपको फूड के बारे में बताते हैं, ठीक है जी। फ्रेंड्स, ये एग्जीक्यूटिव क्लास में स्नैक्स सर्व हो गए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ क्या क्या है इस ट्रे में। फ़र्स्ट आप यूज़ करें ये हर्बल हैंड सैनिटाइज़र, ताकि आपके हैंड्स क्लीन हो जाएं। फिर आप खा सकते हैं ये सैंडविच, ये है वेज सैंडविच, ठीक है। इसमें इसके साथ आपको मिली है केचप खा सकते हैं। और ये है स्नैक पैक जो है आलमंड्स, इसके 2 पैक मिले हैं हमें। और ये आया बिस्किट्स 2 कुकीज़, ठीक है। और ये है टूटी फ्रूटी। और नेक्स्ट इज़ ये मिठाई, IRCTC की तरफ से मिठाई है। और साथ में आया है टी किट, अभी वो हॉट वाटर सर्व करेंगे तो आप अपनी टी बना सकते हैं। सब कुछ खाने के बाद आप ये वेट टिश्यू से अपने हैंड्स को वॉश कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं ये है पास्ता विद कॉर्न्स एंड ग्रीन सॉस, और दूसरा है चिकन रोल विद पोटैटो वेजेस। इसके साथ छोले कुलचे और जूस की ऑप्शंस भी अवेलेबल थी। तो अब हम निज़ामुद्दीन पहुंचने वाले हैं। निज़ामुद्दीन पहुंचने का टाइम है 7:30 शाम को, ठीक है। 5:50 पे चलिए, 1 घंटा 50 मिनट लगते हैं, तो निज़ामुद्दीन पहुंचने वाली है। ऑन टाइम है। जाते वक्त हमें टाइम ज़्यादा लग गया था क्योंकि फॉग थी। और मैं आपको बताऊं, मुझे बहुत ऐसे बंदे ट्रेन में मिले जो आज सुबह ही गतिमान से गए थे और ताजमहल देख के वापस आ गए। आप भी ताजमहल जाना चाहते हैं, आगरा का प्रोग्राम बना रहे हैं, हमारी वीडियोस देख के जाना, थोड़े दिन रुक जाना भाई, क्योंकि उन वीडियोस में हमने जो बातें एक्सप्लेन की हैं, कैसे जाना है, क्या करना है, कितने की टिकट है, हर चीज़ उसमें बताई गई है। तो वो देख के जाओगे तो कोई दिक्कत होगी ही नहीं।
ठीक है जी। और वीडियो को शेयर करना फ्रेंड्स के साथ, जो लोग सोचते हैं कि भाई आगरा जाना है, 2 नाइट्स 3 नाइट्स लगेंगे, इतने पैसे खर्च होंगे, ऐसा नहीं है। आप एक दिन में भी सेम डे अप डाउन कर सकते हैं। तो फेसबुक, यूट्यूब, कहीं भी जहाँ भी यार शेयर कर सकते हो, हर जगह शेयर कर देना, ठीक है जी। बिल्कुल शेयर करना मत भूलना, फॉरवर्ड करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ताकि आप कन्वीनियंटली ट्रैवल कर सको हमारे व्लॉग्स को देख के। ठीक है जी। थैंक यू सो मच एंड यू टेक केयर, बाय बाय।